नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। देखिए, ये सामने जो चीज़ें दिख रही हैं बड़ी साधारण है और आपकी रसोई में मिल जाएंगी, लेकिन इनसे एक दवा बनती है, बहुत ही कारगर दवा होती है जो अस्थमा, दमा और खांसी जुकाम की समस्याएं बहुत रहती हैं। उसके लिए एक रामबाण औषधि प्याज, अदरक और लहसुन से मिलकर तैयार होती है। क्योंकि जो हमारे आयुर्वेद के ग्रंथ हैं इनमें हजारों ऐसी जड़ी बूटियां लिखी हुई हैं जो हमारे किचन यानी कि रसोई से ही हमको मिल जाती हैं और हमें स्वास्थ्य प्रदान करती हैं। तो आज बात करेंगे हम अस्थमा यानी दमे के लिए। और जिनको भी समस्या रहती है खांसी की, जुखाम की और सर्दी की, उसके लिए बहुत ही लाभकारी है। सबसे पहले इसमें चाहिएगा प्याज, लहसुन, अदरक और एलोवेरा और शहद और पान के पत्ते। आप क्या करेंगे, सबसे पहले अदरक है, ये अदरक ले लेंगे। अदरक का रस होगा 50 ग्राम, प्याज का रस होगा 50 ग्राम और लहसुन का भी रस होगा 50 ग्राम। एलोवेरा का रस होगा 50 ग्राम और शहद होगा 50 ग्राम और पान के पत्तों का रस भी होगा 50 ग्राम। ये जितनी चीज़ें बोली हैं इनका रस एक भाग ही रहेगा, 50-50 ग्राम या 100-100 ग्राम जो लेंगे बिल्कुल सम भाग ही लेंगे। अदरक का रस, प्याज का रस, लहसुन का रस, एलोवेरा का रस और शुद्ध शहद और पान के पत्तों का रस, सबकी समान मात्रा रहेगी। इन सब को आप मिलाकर अच्छी तरह, शहद में अच्छी तरह मिलाकर इनको कांच के बर्तन में रखें, कांच के जार में रखें और ऊपर से ढक्कन लगाकर आप एक खड़ा खोद के इसको 21 दिन के लिए उसमें दबा दें और उसके बाद निकाल लें। 10-10 मिली की मात्रा में सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम इसका सेवन कराएं। कुछ ही दिनों में दमे की शिकायत जड़ से ख़त्म हो जाएगी। साथ के साथ सर्दी, जुखाम, खांसी में ये बहुत ही लाभकारी योग है। दोबारा फिर मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ, आप नोट कर लें। अदरक का रस होगा 50 ग्राम, प्याज का रस होगा 50 ग्राम, लहसुन का रस होगा 50 ग्राम, एलोवेरा का रस होगा 50 ग्राम, शुद्ध शहद होगा 50 ग्राम और पान के पत्तों का रस होगा 50 ग्राम। वो अपनी आवश्यकता अनुसार आप बना सकते हैं, लेकिन इन सभी का रस एक भाग रहेगा, सम भाग रहेगा। इनको अच्छी तरह मिला के कांच के किसी बर्तन में रख लें। इनको अच्छी तरह घोट लें, जिससे क्या होगा कि घोटने के बाद इनकी मिलाई अच्छी तरह एक जान हो जाए। उसके बाद इसको ढक्कन लगाकर आप एक खड़े में इस बर्तन को दबा दें और 21 दिन के बाद इसे निकाल कर 10-10 मिली सुबह शाम दोपहर सेवन करें। तो ये आपके अस्थमा, खांसी, जुकाम, सर्दी में बहुत ही हितकारी और लाभकारी होगा और आपको स्वास्थ्य प्रदान करेगा। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।